गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी। So Dolly is back. I hope all of you had a good lunch and obviously are not sleepy. Shilpa is back, Diksha is back. Drashti is back. Sailee is back. ओके अंजलि गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून। विराग हैज ज्वाइन, विजेता इज बैक, सोनिया इज बैक, दीपिका इज बैक, कनिष्का इज बैक, खुशबू इज बैक, या कनिष्का प्लीज गो अहेड विद द डाउट्स टिल द टाइम अदर्स आर जॉइनिंग। डिंपल इज बैक, भूषण इज बैक टू, उर्वी इज ज्वाइंड, कनिष्का जस्ट टाइप द क्वेश्चन, दमनजीत मैम, उर्वी इज बैक, निशांक इज बैक, सो लेट्स वेट फॉर टू मोर मिनट्स एंड देन वी स्टार्ट विद डेरिवेटिव्स गाइस।
Kanishka, the cost of capital is to be taken as the CI percentage. So CI will be 20 into 10%, 2 rupees. Most welcome, Kanishka. Okay, guys, let's begin derivatives. Call option and put option. But before that, let's understand them well. Derivatives mein, we all know, options is very, very important. And the second important one is futures. So, main dono cover kar deta hun. Futures and options. Yes, Kanishka, in that sum only TCI and TCA has to be calculated. I repeat, Kanishka, only TCA and TCI, that is A plus B nikalna hai khali. Okay, let's begin with derivatives now. We have futures and options. You know, guys, futures are obligation and option is a right. A future is always an obligation and option is a right. Now remember one thing, when I say obligation means ye humko execute karna hi padega. An option may be have an option to exercise the option or not to exercise the option. But in futures it has to be exercised. There is no other option. So coming to futures first, supposedly one question comes in exam. It says on 1st of December 2020, Nishank purchased 100 lots of Nifty at the rate 12,000. Now that has happened on 1st of December. Remember, it is Nifty and he has purchased at 12,000 100 lots. And that has happened on 1st of December. Now on 9th December 2020, Nifty was at the rate of 11,500 and he decides to square off the position. He decides to square off the position. What will be the profit or loss on this transaction . Remember, brokerage is given to be rupees 5,000. So please write down the question. Everybody, please write down the question.
No, Diksha. That's not the answer. Everybody has written the question. Everybody has written the question first. Okay, let's start. Now see, on 1st of December, you are buying Nifty futures at 12,000, and on 9 December, you are selling it in 11,500. So आपने buy करके अपना position open किया था और sell करके आप अपना position close कर रहे हो. So technically, you are making a loss of 500 on the Nifty value, but it has to be multiplied obviously first of all with the lot size. Now what is Nifty ka lot size? Presently it is 25, and if not given, write a note. So it is 500 into 25, you get 12,500, and then multiply by the number of lots. So it is 100. So 125,000. So technically, 12,50,000 is my loss. Now in the loss, I have paid a brokerage of 5,000. So final answer, 12,55,000 is the last answer. So I repeat, 12,55,000 is the final answer. Very, very important. Maximum students क्या भूल जाते हैं? They forget this. So please don't forget it. Please complete the solution of futures. Yes, lot size is fixed by the exchange. Diksha, lot size is fixed by the exchange. Everybody's done? Yes, Dimple, if it is not given, you will take 25 and write a note. Nishank, we pay brokerage only once in futures, either at the time of buying or at the time of selling. Dolly, the difference between lot size is that one contract has 25 lots, and ऐसे हमने 100 contract खरीदे, so technically we bought 2,500 Nifties.
Okay guys, now let's come to options. As I told you, option is a right. In option we have call option and we have a put option. कॉल ऑप्शन को या तो हम खरीद सकते हैं या तो कॉल ऑप्शन को बेच सकते हैं. सेम वे वी कैन बाय अ पुट ऑप्शन और वी कैन सेल अ पुट ऑप्शन. सो आई रिपीट, वी कॉल इट एज अ बाइंग अ राइट टू बाय, सेलिंग अ राइट टू बाय, बाइंग अ राइट टू सेल, सेलिंग अ राइट टू सेल. So I repeat, we call it as buying a right to buy, selling a right to buy, buying a right to sell, selling a right to sell. Remember one thing, buying a call option is taking a long position. आपको सिर्फ एक याद रखना है, ये वाला. If this is long, तो selling will be a short position. Now call and put are opposites. So buying a put will be a short position. And selling a put will be long position. And selling a put will be long position. So I hope everybody is very, very clear. Everybody is very, very clear. आई रिपीट, बाइंग, मैं वापस बोलता हूँ एक बार, बाइंग अ राइट टू बाय, सेलिंग अ राइट टू बाय, बाइंग अ राइट टू सेल, सेलिंग अ राइट टू सेल. बाइंग अ कॉल इज अ लॉन्ग पोजिशन, सेलिंग अ कॉल इज अ शॉर्ट पोजिशन, बाइंग अ पुट इज अ शॉर्ट पोजिशन एंड सेलिंग अ पुट इज अ लॉन्ग पोजिशन. प्लीज राइट ऑन दिस चार्ट. Please write on this chart. अगर long position होगा तो buy open, sell close होगा. Short होगा तो sell open, buy close होगा. Sell open, buy close. Buy open, sell close. Buy open, sell close, sell open, buy close, sell open, buy close, buy open, sell close. Please write down this chart on options. Yes, Dimple, buying a right to sell is a short position. Open मतलब आप अपना position open करते हैं और close मतलब आप अपना stock market में लिया हुआ position close करते हैं. Okay, now if you have written this chart, let's see the question. A call option with an exercise price of 200 is bought for a premium of 89 and the price of the underlying share is 276 on the expiry day. So remember, the first one is buying a call option. So this is question number 15, case number 1.
बाइंग अ कॉल ऑप्शन। नाउ बाइंग अ कॉल ऑप्शन मैंने अभी भी पढ़ाया है ऊपर, बाइंग अ कॉल ऑप्शन बोलो कौन सा पोजीशन है, विच पोजीशन इट इज, बाइंग अ कॉल ऑप्शन इज विच पोजीशन, इट इज विच पोजीशन गाइस, obviously it is long position and you are buying a call option, with an exercise price of 200, and when you are buying it you are paying a premium also, which is option premium. And what is your option premium? The option premium what you pay is 89. So technically 289 becomes buy open. I repeat, 289 becomes buy open. Now the expiry के दिन मुझे वो sell करना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैंने position open रखा है तो मुझे close भी करना पड़ेगा, because future एंड ऑप्शंस में ये देखना बहुत ज़रूरी है कि किधर ऑप्शन क्लोज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर मैं इसको क्लोज करता हूँ तो यहाँ पे देखेंगे आप, आई स्टिल मेक अ लॉस ऑफ 13 रुपीज़, मुझे 13 रुपये का लॉस होता है। दैट इज़ नथिंग बट द डिफरेंस बिटवीन बाई ओपन एंड सेल क्लोज, दैट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द बाई ओपन एंड द सेल क्लोज, that is my loss 13 rupees, that is my loss 13 rupees, that is my first case. But if you see the second case, a put option with an exercise price of 250 is bought for a premium of 52. Now this is buying a put option. Now buying a put option is which position? Buying a put option is which position? Obviously Himanshi short position. अब अगर वो short है और exercise price कितना है मेरा, my exercise price is 250 and is bought for a premium of 42. Remember one thing, put में premium minus होता है. So final answer is 208 and that becomes sell open. Yes Diksha, it is sell open. And now my expiry price is 189. So 189 पे वो buy close हो जाएगा. Technically 19 का जो difference आया वो मेरा profit है. Sell open minus buy close. 19 rupees is my profit. Sell open buy close. Please write down 19
नहीं पता। एवरीबडी इज क्लियर? आपको आवाज नहीं आ रही है क्या? मजाक कर रहे हो? अबे मेरे को देख लो यार, मेरी आवाज तो आ रही है, मुझे खुद को ही मेरी आवाज आ रही है। डॉली बिकम सेल ओपन बिकॉज हमने ऊपर लिखा है ना, डॉली हमने इसके ऊपर के चार्ट में तो लिखा है ना, बाइंग अ पुट इज अ सेल ओपन। ओके एवरीबडी इज कंप्लीटेड दीज टू केसेस? Everybody has completed these two cases. Okay, now read the third case. It says a put option with an exercise price of 300. Underline the word written. Underline the word written. My question is, who can write an option? मैंने आपको पढ़ाया है, who can write an option? My question is, who can write an option? See, we are traders. We can buy option, we can sell option, but who can write a option? Who's a option writer? Who's the option writer? Yes, Himanshi, Virag. Option is always written by the exchange. This is what I have taught you. Option is always written by exchange. And if it is, yes, Nishank, Dimple, all of you are right. I hope all of you remember. Ye maine hi padhaya concept. And if it is written by exchange, तो एक्सचेंज को तो हमेशा ऑप्शन प्रीमियम मिलता ही मिलता है। सो व्हाट इज द ऑप्शन प्रीमियम इन दिस केस? इट इज 57। ऑप्शन प्रीमियम इज 57। And that is the gain of the exchange. That is the gain of the exchange. I repeat, option premium 57 is the gain of the exchange. So option premium is 57 is the gain of the exchange. It is the profit or the income. Yes, Virag.
So third one is very simple, guys. It was from the exchange point of view. थर्ड वन वॉज फ्रॉम द एक्सचेंज पॉइंट ऑफ व्यू. तो पहले दो जो थे फर्स्ट टू, ये ट्रेडर पॉइंट ऑफ व्यू थे, ट्रेडर. और जो थर्ड था इट वॉज फ्रॉम एक्सचेंज पॉइंट ऑफ व्यू. इट वॉज फ्रॉम एक्सचेंज पॉइंट ऑफ व्यू. सो ऑप्शन का सम आएगा. तो आई रिपीट, आपको सिर्फ क्या याद रखना है, आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा चार्ट याद रखना है. कौन सा चार्ट? ये वाला चार्ट. जस्ट रिमेंबर दिस चार्ट एंड यू विल बी एबल टू डू ऑल द सम्स ऑन ऑप्शंस. सो डॉली हैड अ डाउट. उसने बोला बाइंग अ पुट में सेल ओपन कैसे आएगा. देखो मैंने यहाँ लिख के दिया है, बाइंग अ पुट इज अ शॉर्ट पोजिशन, उसमें सेल ओपन बाई क्लोज ही आएगा. So everybody is clear with options? Everybody clear with options? Everybody very clear with options now? In the last question, आपको सिर्फ इतना ही लिखना है, ऑप्शन इज रिटन बाय एक्सचेंज, सो ऑप्शन प्रीमियम 57 इज द गेन ऑफ द एक्सचेंज. बस इतना ही लिखना है. साइली, आई एम ऑन द थर्ड स्लाइड ओनली. यस कनिष्का, ओके. नाउ लेट्स मूव ऑन टू फॉरेक्स. तो यहाँ पे अपन ने फ्यूचर ऑप्शन किया. कम टू फॉरेक्स क्वेश्चन नंबर 16. कॉन्सेप्ट इज क्रॉस रेट. ओके, फॉरेक्स क्रॉस रेट. नाउ सी हियर, क्वेश्चन बोलता है ऑन द सेम डेट द डीएम स्पॉट रेट वाज $0.40 इन द न्यूयॉर्क. सो आई रिपीट, डीएम का स्पॉट दिया है, स्पॉट रेट वन डीएम इज इक्वल टू $0.40 इन द न्यूयॉर्क मार्केट एंड द पाउंड स्टर्लिंग वाज कोटेड एट $1.80. So pound sterling is $1.80. Now they are asking you what would we expect the price of the pound to be in Germany. Now the Germany currency is nothing but DM. So they are asking the price of the pound in Germany. So pound 2 DM, that is what we want pound 2 DM. तो यहाँ पे मेरा थियरम आपको याद होना चाहिए. न्यूमरेटर, क्या बोलता हूँ मैं, न्यूमरेटर अपॉन द कॉमन करेंसी, न्यूमरेटर अपॉन द कॉमन करेंसी इन टू द कॉमन करेंसी अपॉन द डिनोमिनेटर. आई रिपीट माई थियरम, न्यूमरेटर upon common currency into common currency upon denominator. So let's see here. अगर आप वन पाउंड और डॉलर देखोगे तो आपको पाउंड के इधर वन लगना है और डॉलर के इधर 1.80 लगाना है. अब डॉलर अपॉन डीएम, तो डॉलर के यहाँ 0.4 आएगा और डीएम के यहाँ 1 आएगा. So if you are doing pound upon DM, your answer is 0.4 divided by 1.8.
दैट इज 0.2222। नाउ दिस इज पाउंड अपॉन डीएम, मतलब दिस इज 1 dm इज इक्वल टू 0.2222 पाउंड्स। सपोजेडली ये उल्टा करना था। यस दीक्षा यू आर राइट, यू हैव अ राइट आंसर, बट सपोज अगर मुझे ये dm अपॉन पाउंड चाहिए तो क्या करूँगा मैं? तो मैं कुछ नहीं करूँगा, मेरे जो आंसर आया उसको मैं 1 अपॉन कर दूंगा। सो आई विल डू 1 अपॉन माय आंसर टू गेट इट इनटू डायरेक्ट कोट। सो नाउ माय आंसर विल बी 1 पाउंड इज इक्वल टू 4.5 dm। सो बोथ द आंसर्स आर करेक्ट गाइस, वन इज डायरेक्ट कोट एंड द अदर इज इनडायरेक्ट कोट। यस दीक्षा बोथ द आंसर्स आर करेक्ट। ममता वी हैव डन द क्रॉस रेट, प्लीज राइट डाउन। प्लीज एवरीबडी कॉपी डाउन। Remember my theorem, numerator upon convertible currency into convertible currency upon denominator. नहीं मैंने दोनों दिखाया डिम्पल, बिकॉज आई एम रिवाइजिंग एवरीथिंग। तो मैंने ये भी दिखा दिया कि आपको डायरेक्ट कोट चाहिए तो 1 अपॉन द इनडायरेक्ट कोट कर लो, और अगर आपको इनडायरेक्ट कोट चाहिए तो 1 अपॉन द डायरेक्ट कोट कर लो। विजेता न्यूमरेटर डिनोमिनेटर कैसे मालूम पड़ेगा? एग्जाम में वो पूछ रहे हैं ना, व्हाट इज़ द प्राइस ऑफ द पाउंड इन जर्मनी। तो जर्मनी कंट्री जो है वो लेफ्ट में रहेगा। मतलब मैं एक जर्मन करेंसी दूंगा तो 0.2222 पाउंड मिलेगा। Further, the part 2 of the question is, if the pound was quoted in Frankfurt at DM 4.4 per pound, what would you do to profit from the situation? तो यहाँ पे ये first part खत्म हुआ। अब ये बोल रहा है pound 4.4 है फ्रैंकफर्ट में, और जर्मनी में ये रेट है। तो बताओ अगर मुझे पैसा कमाना है तो मैं कौन सी कंट्री में पाउंड खरीदूंगा और कौन सी कंट्री में पाउंड बेचूंगा? विच कंट्री विल आई बाय पाउंड्स एंड विच कंट्री विल आई सेल पाउंड्स? Which country do I buy pounds and which country do I sell pounds? Yes, Diksha, you are absolutely correct.
यस विजेता यू आर राइट, खुशबू यू आर राइट, इज एवरीबडी हैविंग द सेम व्यू, कनिष्का ऑल्सो सेज द सेम, यू ऑल आर राइट, यू बाय इन फ्रैंकफर्ट एंड सेल इन जर्मनी, दैट इज योर फाइनल सोल्यूशन. यस साइली, विराग, निशांक, एवरीबडी अक्रीज, बाय इन फ्रैंकफर्ट एंड सेल इन जर्मनी. सो यर वी फिनिश वन मोर क्वेश्चन ऑन फॉरेक्स, क्वेश्चन 16. कम टू क्वेश्चन नंबर 17. Everybody on question number 17. In March 2008, Z Pro Industries made the following assessment of dollar per pound to prevail as on 1st September. So, what did they give in the question? They have given you dollar per pound. What rates are 1.6, 1.7, 1.8, 1.92? So 1.6, 1.7, 1.8, 1.9 and 2. और क्या रेट होगा उसका प्रोबेबिलिटी दिया है. पॉइंट 15, पॉइंट 20, पॉइंट 25 एंड पॉइंट 2020. और आपको बोला है फाइंड द एक्सपेक्टेड रेट. तो एक्सपेक्टेड रेट के लिए क्या करना होता है, सिर्फ प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई करना होता है और टोटल लेना होता है. सो एवरीबडी प्लीज मल्टीप्लाई 1.6 इंटू 0.15 Everybody getting $1.81 per pound. Multiply करने के बाद देखो $1.81 per pound मिल रहा है सबको. Yes दीक्षा. शिल्पा also getting the same answer. So that is our first question. What is the expected spot rate on 1st September? So expected spot rate on 1st September will be $1.81 per pound. This is my first answer. Kanishka, Nishank, Disha, Shilpa, everybody getting the same answer? Now the B part, it says that if as on March the 6 month forward rate is $1.80, should the firm sell forward its pound receivable which is due in September 2008? Dhyan se suno kya bol raha hai. Bol raha hai March 2008 mein tumhe forward rate $1.80 पर पाउंड ये दिया हुआ है. कब का रेट है ये? भी सितंबर का. और वही सितंबर का एक्सपेक्टेशन जो आपका है वो है $1.81 पर पाउंड का. मतलब मुझे ही बताओ, अगर आप ये दोनों कंपेयर करोगे तो पाउंड के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा करेंसी बेनिफिशियल है, कौन सा रेट बेनिफिशियल है पाउंड के पॉइंट ऑफ व्यू से?
पाउंड के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा वाला बेनिफिशियल है? ओके, मैं अभी एक बार पाउंड हटा के आपका करेंसी चेंज करके देता हूँ। समझो $1 इज इक्वल टू 70 रुपी एंड $1 इज इक्वल टू 80 रुपी। सपोज मैंने ऐसा लिखा तो मुझे बात बताओ, अगर मुझे डॉलर रिसीव करना है तो कौन सा रेट बेनिफिशियल है? अगर मुझे डॉलर रिसीव करना है तो कौन सा रेट बेनिफिशियल है? यस विराग, दीक्षा, इफ आई वॉन्ट टू रिसीव डॉलर विच रेट इज बेनिफिशियल टू मी? यू ऑल आर राइट। अच्छा, मुझे डॉलर पे करना है तो कौन सा रेट बेनिफिशियल है? इफ आई हैव टू पे द डॉलर विच रेट इज बेनिफिशियल टू मी? यस साइली, आई एग्री विथ यू। ये आपको समझ में आता है इंडियन करेंसी आई तो अब यही समझ के यहाँ पे बोलो कि पाउंड रिसीव करना है, पाउंड रिसीव करना है तो कौन सा करेंसी बेनिफिशियल है? पाउंड रिसीव करना है विच अरे रुक जाओ, इंडिया का करेंसी का तो रुक जाओ भाई। पाउंड रिसीव करना है, विच वन इज बेटर? यस विराग, दीक्षा, आई एग्री विथ यू। करेक्ट। तो यहाँ पे क्या पूछा है क्वेश्चन ने अपने को, शुड द फर्म सेल फॉरवर्ड इट्स पाउंड्स रिसीवेबल? फॉरवर्ड रेट पे क्या मुझे बेच देना चाहिए? तो आंसर इज नो, द फर्म शुड नॉट सेल इट्स पाउंड रिसीवेबल ऑन फॉरवर्ड रेट। प्लीज राइट डाउन द सोल्यूशन। Everybody is done. So that was question 17. We come to question number 18, forex market again on the forward market. Everybody come to question 18. Everybody on question 18.
साइली क्या बोला, वन मोर टाइम, कौन सा वाला बेटा? ये वाला तो मैंने ये बोला कि फॉरवर्ड रेट में आप सेल नहीं कर दोगे क्योंकि आपका रेट आगे आके बढ़ने वाला है, ऐसा आपका एक्सपेक्टेशन है। सो अगर आपकी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा की है तो कम में क्यों बेचना है आपको? बिकॉज 1.81 डॉलर पर पाउंड इज़ अ हायर रेट देन डॉलर 1.80 पर पाउंड। साइली ओके गाइस, द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। अ कंपनी ऑपरेटिंग इन अ कंट्री हैविंग डॉलर एज इट्स यूनिट ऑफ करेंसी हैज़ टुडे इनवॉइस सेल्स टू एन इंडियन कंपनी। मतलब ये सब में क्या हो रहा है कि यूएस से सेल हो रहा है इंडिया को। द पेमेंट बींग ड्यू 3 months फ्रॉम द डेट ऑफ इन्वॉइस, द इन्वॉइस अमाउंट इज $13,750। और उसको अगर आज देखेंगे, अगर आज पे करना होता तो आज का रेट दिया है $0.0275 पर रुपी वन। सो आपको इन्होंने स्पॉट रेट दिया है दैट इज $1.0275 विच इज इक्विवेलेंट टू 5 lakh rupees। That is given to you. Now, second paragraph bolta, it is anticipated that exchange rate will decline by 5% over 3 month period. Now, that is called as your expectation. तो आपका एक्सचेंज रेट 5% गिर जाएगा। तो 0.0275 माइनस 5% गिव्स यू $0.026125। और अगर उस रेट से आपको $13,750 भरने को आता तो आपको भरना पड़ता 526,316। बिकॉज द डॉलर अमाउंट रिमेन्स द सेम, आपका इंडिया का करेंसी की वजह से आपका बिल नहीं चेंज होने वाला है क्योंकि बिल तो उस अगले ने डॉलर में दिया है, दैट इज $13,750। तो टेक्निकली अगर आप रुकेंगे तो आपका लॉस हो जाएगा, 26,316 का लॉस हो जाएगा इफ़ यू वेट। This is your expected loss. This is your expected loss. But ये बोल रहे हैं आप मत रुको, आप फॉरवर्ड मार्केट का बेनिफिट लो। तो फॉरवर्ड मार्केट का रेट क्वेश्चन में कितना दिया है? उन्होंने बोला है यू कैन टेक एक्शन इन द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट एंड देव गिवन द 3 month फॉरवर्ड रेट इज $0.0273 पर रुपी वन। और इस रेट से अगर $13,750 भरने को आए तो 5,03,663 भरना पड़ेगा। इमेजिन, मतलब अगर हम वेट करेंगे तो 26,000 एक्स्ट्रा भरना पड़ेगा।
अगर फॉरवर्ड मार्केट में जाएंगे तो 503,663 माइनस 5 लाख, फिर भी 3,663 का लॉस ही हो रहा है। दोनों ही केस में लॉस होगा, फॉरवर्ड मार्केट में जाएंगे तो 3,663 का लॉस होगा, फॉरवर्ड मार्केट में नहीं जाएंगे तो 26,316 का लॉस होगा। तो अगर मैं फॉरवर्ड मार्केट में गया तो मैं कितना ज़्यादा से ज़्यादा सेव कर सकता हूँ, वॉट कैन बी माई सेविंग इफ़ आई गो टू फॉरवर्ड मार्केट। लॉस तो दोनों ही सूरत में होने वाला है, बट वॉट इज द अमाउंट आई कैन सेव इफ आई गो इन द फॉरवर्ड मार्केट। वॉट इज द लॉस आई कैन सेव इन द फॉरवर्ड मार्केट? इट इज 22,653, इट इज नथिंग बट द डिफरेंस ऑफ द लॉस विजेता, इट इज 22,653 द डिफरेंस ऑफ द लॉस। निशांक, अंजलि 22,653, कनिष्का करेक्ट, प्लीज राइट डाउन द सोल्यूशन गाइस। प्लीज राइट डाउन द सोल्यूशन ऑफ क्वेश्चन नंबर 18। यस दीक्षा, इट इज द राइट आंसर 22,653। यस ममता, उर्वी, ओके, एवरीबडी गेटिंग द सेम आंसर। Everybody getting the same answer? Okay, Deepika, Sonia. Okay, then let's do the next variety. Question number 19, swap. So we are on question number 19, swap.
to read this, let's take the question. If Selina Limited wishes to borrow dollars at a fixed rate of interest, Priyanka Limited wishes to borrow yen at a fixed rate of interest, both the companies almost require the same amount and they are given the company wise yen dollar rate. So let's write down the question in our book. Selina, Priyanka, yen and dollar. So it is 4.0% and 5.5, and dollar is 8.6 and 9. Now swap मैंने आपको कैसे सिखाया है? पहले आप वर्टिकल डिफरेंस लोगे तो 1.5 आएगा, फिर सेकंड वर्टिकल डिफरेंस लोगे तो 0.54 आएगा, फिर डिफरेंस का डिफरेंस लोगे तो आपको ग्रॉस गेन मिलेगा 1.1, एंड देन डिजाइन अ स्वॉप प्रोवाइडेड यू हैव टू ऑल्सो गिव 50 बेसिस पॉइंट्स टू द बैंक. So minus the bank charges is 50 basis points, your net gain of the swap is 0.6. Now this net gain gets divided between Selina and Priyanka. Selina wants fixed rate, question mein bola hai फिक्स्ड रेट डॉलर, सिल्ला को डॉलर चाहिए तो सिल्ला का डॉलर का रेट है 8.6, तो उस 8.6 में उसको 0.3 का एडवांटेज मिलेगा बिकॉज ये दोनों एडवांटेज 50-50 बांटेंगे. So the 0.6 advantage gets distributed half-half. So the effective rate to Selina will be 8.3. Now Priyanka needs yen. Priyanka ko yen mil raha hai 5.5 mein. Usko bhi 0.3 ka benefit milega. तो प्रियंका का इफेक्टिव रेट होगा 5.2. सो द फाइनल रेट ऑफ प्रियंका विल बी 5.2, एंड बोथ में मैंने क्या किया है, मैंने टेक्निकली वो जो 0.6 का गेन है वो दोनों में मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हाफ और हाफ. सो 0.3 गोज टू सिलिना एंड 0.3 गोज टू प्रियंका. सो फाइनली प्रियंका का लास्ट रेट होगा 5.2 और श्रीनि का लास्ट रेट होगा 8.3. प्लीज कंप्लीट द क्वेश्चन ऑफ स्वॉप. दिस इज क्वेश्चन नंबर 19, स्वॉप. Everybody has written the question.
उर्वी पहले, उर्वी वापस एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं, पहले हम वर्टिकल स्वॉप करेंगे, सी ये वर्टिकल स्वॉप है, फिर सेकेंड टाइम वर्टिकल स्वॉप करेंगे, उसके बाद जो स्वॉप का गेन आया उसका स्वॉप करेंगे। यू सी माई डायग्राम, एंड दैट बिकम्स माई फाइनल आंसर। उसमें से मैं बैंक चार्जेस माइनस करूंगा, वो क्वेश्चन में दिया होगा 50 बेसिस पॉइंट्स मतलब 0.5%, तो मुझे नेट गेन मिलेगा जो भी नेट गेन आएगा। अगर रेशियो दिया है तो रेशियो में डिवाइड होगा, नहीं तो 50-50 डिवाइड होगा। अब 50-50 हुआ मतलब 0.3 0.3 हुआ, 0.6 का हाफ इज 0.3 एंड 0.3। नाउ सिलीना को ऑलरेडी 8.6 का कोटेड रेट था, सिलीना वॉज ऑलरेडी गेटिंग 8.6 कोटेड रेट, नाउ शी विल गेट अ 0.3 एडवांटेज, तो उसको मिला नेट रेट, उसको मिला 8.3, एंड सेम गोज फॉर प्रियंका। नाउ यू जस्ट हैव टू रिमेंबर द फॉर्मेट इन विच आई डू द सम। उर्वी गॉट इट? निशांग, डिंपल, दीपिका, कनिष्का, डन। व्हाट अबाउट अदर्स? प्रियंका को येन, अंजलि प्रियंका को 9 नहीं मिलना चाहिए बेटा। प्रियंका को क्वेश्चन में देख, क्वेश्चन में प्रियंका को येन बोरो करना है, येन, तो प्रियंका का येन का कॉलम देखने का, प्रियंका येन, तो इट इज 5.5। अंजलि प्रियंका का येन है। उर्वीज धन, दीक्षा धन, विजेता, विराग, साइली, भूषण, खुशबू, अंजलि गॉट इट? सोनिया डन, ओके गाइस, वी कम टू द लास्ट क्वेश्चन एंड वन ऑफ अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट टाइप इन फॉरेक्स विच आई वांट टू डिस्कस विथ यू टुडे। इट्स बेसिकली ऑन इंटरेस्ट रेट पैरिटी। So let's take this question now. It is question number 20. Presently, $1 is worth 140 yen in the spot market. So $1 is 140 yen in the spot market. The interest rate in Japan for 90 day security is 4% per annum. Next, the interest rate parity theorem holds true when 3 month forward rate is 136 yen per dollar. They've also given the forward rate. Find the interest rate in USA. So now they are asking interest rate of USA. So I guess
आपको ये देख के दिमाग में बैठना चाहिए कि दिस इज इंटरेस्ट रेट पैरिटी कॉन्सेप्ट ऑफ फॉरेक्स. नाउ व्हाट इज इंटरेस्ट रेट पैरिटी? इट इज वन प्लस द होम इंटरेस्ट रेट अपॉन वन प्लस द फॉरेन इंटरेस्ट रेट इज इक्वल टू फॉरवर्ड रेट अपॉन स्पॉट रेट. नाउ दैट इज द थियोरम. नाउ दिस इज द थियोरम विच एवरीबडी हैज टू रिमेंबर इन द एग्जाम. नाउ फॉरवर्ड रेट इज 136, स्पॉट रेट इज 140. वन प्लस, रिमेंबर जिस भी कंट्री का गवर्नमेंट सिक्योरिटी का रेट दिया है दैट इज अवर होम कंट्री. सो इट मीन्स ये लोग ने जापान का दिया है 4% फॉर 12 मंथ्स. सो 90 डेज, 3 मंथ्स का कितना होगा? इट विल बी 1%. सो जापान बिकम्स माई होम एंड नाउ आई हैव टू फाइंड फॉरेन इंटरेस्ट रेट. सो दैट बिकम्स 1.01 अपॉन 1 प्लस फॉरेन इंटरेस्ट रेट इज 136 अपॉन 140. आई विल क्रॉस मल्टीप्लाई. So that will be 141.4 is equal to 136 plus 136 times FI. So 5.4 is equal to 136 times FI. So FI is equal to 5.4 upon 136. So FI is 0.0397, बट दिस इज फॉर 3 मंथ्स, तो इंटू 4 करना पड़ेगा. तो फॉरेन इंटरेस्ट रेट इज 15.88%. आई रिपीट, फॉरेन इंटरेस्ट रेट इज 15.88%. नाउ आई विल से फॉरेन इज नथिंग बट US. सो US का इंटरेस्ट रेट मिल गया 15.88%. मतलब जब जापान अपने को 4% दे रहा है तो US 15.88 दे रहा है. नाउ व्हाट इज हैपनिंग, ये लोग ये पूछ रहे हैं व्हाट इज द रेट इन USA, दैट इज डन. बट सेकंड पार्ट है कि अगर इंटरेस्ट रेट US में 7% तो व्हाट विल हैपन. सो रिमेंबर जब जापान में 4 है तो उस टाइम पे US में होना चाहिए 15.88, तब जाके वो सेम है. अब ये बोल रहे हैं कि जब जापान में 4 है तो US अगर सिर्फ 7% देगा तो क्या होगा? US में होना चाहिए था 15.88 बट US सिर्फ 7% दे रहा है तो क्या होगा? What will happen? Rather than giving 15.88, if US is only giving 7, what will happen? Can anybody tell me what will happen? Yes, Virag, you are right, absolutely right. People will prefer to invest in Japan or you can also write money will flow out of USA. Both the options are correct, Virag. Either people will invest in Japan or money will flow out of USA. We mean one and the same. And that would be your final answer. But before that, let me just take you here taki you can write it down. Pehle ye data likho. Yes, Siley, borrow in US and invest in Japan is also the right option.
Please write on the screen first. Okay, done. Now ये लिखो. Once you are done, let me know. Okay, ये हो गया ये part. So please write on this part, guys. Everybody is done till here. Dimple, you need dividend policy. Question number 8. पार्ट फोर बोल बेटा. ये रहा मोदलानी मिलर, बोल क्या समझाऊं. इसका ये नीचे वाला चाहिए, ये 24 लाख कैसे आया ये चाहिए. अच्छा सब्स्टिट्यूट रॉन्ग किया होगा, ये ज़ीरो आएगा. मुझे तो फिगर्स याद है, 1,20,000. नाउ इफ़ यू रिमेंबर, यहाँ पे अपने शेयर्स कितने आ रहे थे वो याद है क्या डिम्पल, ये शेयर्स कितने आ रहे थे इफ़ यू रिमेंबर दिस. डिम्पल शेयर्स बताओ. नहीं डिम्पल, वहाँ 40,000 नहीं है, यही तो तू गलती कर रही है. वहाँ पे वो शेयर्स ही नहीं थे. मैंने इसलिए समझाया था कि वो शेयर्स नए वाले
पूरे के पूरे 12 डेसिमल में लिखने हैं वो वाले लेने थे ना, अगर आप 40,000 लोगे तो कैसे आएगा? सी ये वाले शेयर लेने थे, डिंपल यू टुक रॉन्ग शेयर्स, तो आंसर कैसे आएगा? डिड यू गेट इट? ओके ओके गाइस, सो हियर वी फिनिश द 20 क्वेश्चंस एंड द एक्स्ट्रा क्वेश्चंस व्हाट एवर आई हैव डन। जैसे मैंने जहाँ जहाँ मुझे लगता है जो जो मुझे इम्पोर्टेंट लगता था कि लास्ट मिनट पे रिवीजन कराना चाहिए वो मैंने करा दिया है। वी हैड वन क्वेश्चन डाउट फ्रॉम आई थिंक सो दीक्षा, लीजिंग में कोई स्टेप्स नहीं है बेटा मेरे पास, मैं कोई स्टेप वाइज तो लीजिंग करा नहीं था मैंने, मैंने जो सोल्यूशन किया है आपको वो सोल्यूशन फॉलो करना है। आई रिपीट, लीजिंग में मैं कभी कोई स्टेप्स यूज नहीं करता। योर इट इज प्लीज सी, ऑप्शन वन में सीधा लीजिंग करता हूँ, उसके बाद मैं ईएआई निकालता हूँ, उसके बाद मैं रीपेमेंट स्केड्यूल बनाता हूँ, और उसके बाद मैं उसकी फाइनल वर्कशीट बना के कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। सो दैट इज़ द फोर स्टेप्स व्हाट यू डू फॉर लीजिंग। साइली वांट्स क्रॉस रेट, साइली क्रॉस रेट के लिए वापस मैं बोलता हूँ वो लिख ले, न्यूमरेटर अपॉन कॉमन करेंसी इनटू कॉमन करेंसी अपॉन डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर अपॉन कॉमन करेंसी इनटू कॉमन करेंसी अपॉन डिनोमिनेटर। और डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोट में मैंने समझाया था साइली, डायरेक्ट कोट इज वन अपॉन द इनडायरेक्ट कोट एंड इनडायरेक्ट कोट इज वन अपॉन द डायरेक्ट कोट। डायरेक्ट कोट इज इक्वल टू वन अपॉन द इनडायरेक्ट कोट, इनडायरेक्ट कोट इज वन अपॉन द डायरेक्ट कोट। Himanshi, when we are finding number of shares, we have to take 12 decimals. When we are finding discounting factor, we have to take 4 decimals. When we are finding beta, we have to take 4 decimals. 3 decimal हम किधर लेते ही नहीं है। Virag wants second last sheet of the interest rate slide. ये वाला चाहिए। Virag यही चाहिए। टिप्स फॉर थियोरी डॉली, आई हैव टोल्ड मल्टीपल टाइम्स इन द क्लास कि थियोरी की प्रेपरेशन कैसे करनी चाहिए, सो आई थिंक सो दैट इज़ अ लॉन्ग टॉक, उसका लेक्चर भी मेरा यूट्यूब पे अवेलेबल है, यू कैन चेक दैट लेक्चर। डिस्टिंग्विश क्या करना है, शॉर्ट नोट्स का क्या करना है, कमेंट्स का क्या करना है, आई हैव टोल्ड दिस एन नंबर ऑफ टाइम्स एंड आई गेस एवरीबडी अंडरस्टैंड दिस नाउ। दर्शिका क्वेश्चन 18 का स्लाइड, क्वेश्चन 18 कौन सा था? अच्छा ये रहा, ये चाहिए। ओके ये रहा क्वेश्चन 18। आई रिपीट हिमांशी, वी नेवर टेक थ्री डिजिट्स।
दर्शिका आई एम नॉट गेटिंग यू. Darshika, I am not getting your question first of all. अरे आप लोग थैंक यू वाला चालू कर दिया लेक्चर. अरे होल्ड करो यार सर. सॉल्यूशन इज क्लियर एंड कैन यू एक्सप्लेन इट. अच्छा दर्शिका एक्सप्लेनेशन चाहिए एक सेकेंड. स्पॉट रेट क्वेश्चन में दिया हुआ है, 5 लाख भी दिया हुआ है, डॉलर भी दिया हुआ है. एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट में बोला है 5% कम हो जाएगा, तो 0.0275 माइनस 5% उसको कन्वर्ट करोगे 13750 डॉलर के सामने तो 526316 आ रहा है. फॉरवर्ड रेट भी क्वेश्चन में दिया है, 13750 डॉलर तो दिया ही दिया है, तो अगेन ये भी मिल गया. अब ये लोग बोल रहे हैं कि यार मैं 6 महीना वेट करके फॉरवर्ड, अब 6 महीना वेट करूं या मैं आज ही फॉरवर्ड मार्केट में एंटर कर लूं, तो मैं 6 महीना वेट करता हूं तो मेरा 26,316 रुपये ज़्यादा जा सकता है. अगर मैं आज ही फॉरवर्ड मार्केट में चले जाऊँ तो मेरा 3,663 ज़्यादा जा सकता है. तो मुझे 6 महीना वेट करना चाहिए या मुझे फॉरवर्ड मार्केट में आना चाहिए, दिस इज द डिसीजन व्हाट यू नीड टू टेक. दैट इज द रीजन वी आर एडवाइजिंग कि आप फॉरवर्ड मार्केट में जाइए. थैंक यू अंजलि फॉर योर काइंड वर्ड्स. थैंक्स डिंपल. थैंक यू निशांक. गॉड ब्लेस यू यार, पास होके आ जा. या दीक्षा मोस्ट वेलकम, यू आर ऑल्सो वेरी ऑसम, यू आर गेटिंग ऑल द आंसर्स वेरी क्विकली. या खुशबू थैंक यू. आशा थैंक्स. दर्शिका यू गॉट इट. यस कनिष्का एंड दीक्षा मोस्ट वेलकम. मोस्ट वेलकम हिमांशी. यस दमनजीत मैम मोस्ट वेलकम. विराग लव टू सी यू इन द मॉर्निंग एट 7 AM, दैट टू यू आर आंसरिंग. अदरवाइज क्लास में तो सो जाता है, आज जाग रहा था, ये बड़ी बात थी. यस साइली मोस्ट वेलकम. थैंक यू सोनम एंड भूषण. अरे स्नेहा शुक्ला द साइलेंट गर्ल. यस दर्शिका डॉली शिल्पा श्रुतिका थैंक यू ऑल. आई होप इट वॉज अ ग्रेट रिविजन इन वन डे. पता भी नहीं चला होगा ना, सुबह 7 बजे से लेकर दोपहर को 3 बजे तक एक दिन में FM पढ़ा जा सकता है ना. हम हाफ अ डे, नॉट इवन वन डे, इट इज़ अ हाफ अ डे यू कैन रिवाइज FM, राइट. सो इफ यू नाउ प्रैक्टिस द सम्स विच आई हैव डन, उस सम्स को थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस करना. रिमेंबर वॉट एवर आई हैव डन विद द क्लास, क्लास वर्क का जो मैंने टेक्स्ट बुक दिया है उसके सम्स को 5-5, 6-6 बार प्रैक्टिस करना. भगवान ने चाहा तो सेम क्वेश्चन सेम फिगर के साथ आ जाएगा. सो प्लीज़ प्रैक्टिस इट सेम टू सेम फिगर्स के साथ एज मच एज पॉसिबल. रिमेंबर ऑल द टिप्स व्हाट आई हैव गिवन टू यू फॉर इवन थियोरी, फॉर डिस्टिंग्विश बिटवीन, फॉर कमेंट्स,
and for short notes. And I'm sure that if you follow the things what I've done in the class and now today, I'm sure each one of you will sail out. तो अपने को पार्टी करना है 25th फेब को. एंड गाइज एनी वेज डोंट ऑप्ट आउट फॉर द एग्जाम्स. कुछ भी हो जाए ऑप्ट आउट तो करना ही नहीं है. यू हैव टू गो एंड गिव द एग्जाम्स. आई गेस आई एम प्लानिंग वन मोर सेशन फॉर टैक्सेशन फॉर सी एस प्रोफेशनल ओल्ड कोर्स फॉर अमेंडमेंट्स. मैनी ऑफ देम हैव आस्क्ड मी कि सर एक सेशन टैक्स के लिए ले लो. आई एम गोना प्लान अ सेशन फॉर टैक्स एज वेल. सो इफ anybody of you is also left with a tax paper may join for the same. It will be more of revision, discussion, paper solving, small tips, tricks to solve the professional tax paper. So that is what I'm gonna take it. That's the upcoming session on the YouTube again, and it will be announced to you very soon. So thank you all. I hope I justified the time which I took, aur maine aapko zyada nahi sataya hai, right? एंड आई थिंक सो सुबह सुबह 7 बजे FM करने का मज़ा ही कुछ और होगा आज. एंड आई गेस मैनी ऑफ यू वर वेटिंग फॉर दिस कि एक बार रिविजन हो जाए. सो गाइज दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड. या दृष्टि सेम योर गाइज. दृष्टि तुझे पढ़ाने में मेरे को इतना ही मज़ा आता है जितना तुझे पढ़ने में मज़ा आता है. सो लव यू ऑल. गॉड ब्लेस यू. एंड आई होप दैट ऑल ऑफ यू पास एंड क्लियर द एग्जाम्स. सो दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड and our team of study circle. Thank you guys for your support and cooperation always. Bye-bye.